ओडिशा रे प्रतिरक्षा कार्यकलाप वृद्धि पाइब प्रतिरक्षा संपर्कित विशेष तालीम नियुक्ति सामग्री उत्पादन दिगरे गुरुत्व देउछि केन्द्र प्रतिरक्षा मंत्रणालय भुवनेश्वर ठारे चलिथिबा इंडिया एंड द इंडियन ओशन शीर्षक अंतर्जातीय सम्मेलन उद्यापनी उत्सव रे जोगदेई एहा कहिसंती प्रतिरक्षा मंत्री मनोहर पारिकर एने योजना करा जाउथबा से सूचना दैछंती सेहिपरि सोमालिया जलदस्यु निजर अवस्थिति परिवर्तन करी भारत आड़कू मुहाउथबा कहिसंती प्रतिरक्षा मंत्री तेणु भारत महासागर तटवर्ती देशगुड़िकर मिलित सहयोग रे सुरक्षा नहीं परस्पर मध्य भावर आदान प्रदान जरूरी बोली से कहते उद्यापनी उत्सव में राज्यपाल एससी जमीर केन्द्र पेट्रोलियम मंत्री धर्मेन्द्र प्रधान उपस्थित रही I would ensure, in fact, what he said is the correct line, that the defence presence will be felt more in Odisha, so that if we can get more people trained, get more people in the army, as well as create more employment, more production. It's just in the at this moment on a not even on a drawing board. 16 time में बतवा समय एक छोटा ब्रेक पर दिखाना खबर